न्यूट्रीलाइट के वसाका, मुलेटी और सुरसा का उपयोग वेलनेस रूटीन के रोजमर्रा की लाइफ स्टाइल में शामिल किया जा सकता है और उन सभी लोगों द्वारा उपयोग किया जा सकता है जिनको श्वसन संबंधी प्रॉब्लम है, जिनको सांस से रिलेटेड इन्फेक्शन बार बार हो जाते हैं, बदलते मौसम में वीक इम्यूनिटी की समस्याएं हैं। तो इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं, हेल्दी इन्वायरमेंट प्लस हेल्दी फूड इज इक्वल टू हेल्दी लाइफ स्टाइल।